अरे भाई ये साइकिल चलाने में तो बहुत मजा आ रहा है मुझको। ये कमीना पता नहीं क्या फालतू का काम करता रहता है, बहुत बेकार है ये तो। साइकिल को यहीं खड़ी कर देता हूँ, चलता हूँ घर में आराम करने। अरे वाह मार ले आए तुम लोग। इतनी बढ़िया पेंटिंग करूँगा कि चंपा खुश ही हो जाएगी आज। साइड में क्या फालतू का काम करता रहता है, काम चोर कहीं का। चंपा सुनो तो देख तो ले एक बार। तेरी फालतू के काम को देखने के लिए मेरे पास समय नहीं है। आज ये टास्क पूरा करने में मेरी जान ही बच जाए तो बहुत ही बड़ी बात है, लेकिन मुझे कैसे भी करके ये टास्क पूरा करना ही होगा, नहीं तो चंपा मुझे बाहर जाने नहीं देगी। जय बजरंग बली। ये लो मेरा टास्क पूरा ही हो गया। अरे इसने तो ये भी टास्क पूरा कर लिया। अब मैं बाहर जा रहा हूँ, तू मुझे नहीं रोक सकती चंपा।